दादी किड्स टीवी। प्यारे बच्चों, आज मैं आपको बहुत सारे परिंदों की कहानी सुनाती हूँ जो कि एक सोसाइटी में मिलजुल कर रहते हैं। तो चलो कहानी शुरू करते हैं। प्यारे बच्चों, एक दफ़ा का जिक्र है कि एक जंगल में बहुत सारे परिंदे एक साथ रहते थे। रानी चिड़िया, बुलबुल चिड़िया, नीली चिड़िया, कौवा, तोता, उल्लू, इसी तरह के बहुत सारे परिंदे सब मिलजुल कर रहते थे। सारे परिंदे अपना ज़्यादातर टाइम एक साथ गुजारते थे। इसी जंगल में रानी नाम की चिड़िया भी रहती थी। रानी के 2 बच्चे थे, डोलू और बोलू। वो डोलू और बोलू को कभी अकेला नहीं छोड़ती। वो करीब से ही खाना ढूंढ कर लाती और बच्चों को खिलाती थी। रानी चिड़िया के पड़ोस में ही बुलबुल चिड़िया रहती थी। बुलबुल चिड़िया के भी 2 बच्चे थे। इसका घर मिट्टी का बना हुआ था, जिसकी वजह से इसे गर्मियों में बहुत सुकून मिलता। बुलबुल चिड़िया ने घर के बाहर एक स्विमिंग पूल बनाया हुआ था। बुलबुल चिड़िया अपने बच्चों से कहती है कि चलो बच्चों नहा लो। बच्चे कहते हैं, मामा हम गंदे तो होते नहीं, आप हमें रोज़ क्यों नहलाती हो? बुलबुल चिड़िया कहती है, नहाना बहुत अच्छी बात है और बाकी सबसे तो मैं नहाने की कीमत लेती हूँ 2 चेरी, लेकिन तुम दोनों को फ्री में नहाने का मौका मिलता है। चलो शाबाश नहा लो। बुलबुल चिड़िया के बच्चे नहाना शुरू कर देते हैं। इसी दौरान एक तोता अपने बच्चे को लेकर आता है और कहता है कि बुलबुल बहन ये लो 2 चेरी और मेरे बच्चे को भी स्विमिंग पूल में नहाने दो। बुलबुल चिड़िया 2 चेरी लेके बच्चे को स्विमिंग पूल में नहाने की इजाज़त दे देती है। अगले दिन रानी चिड़िया भी डोलू और बोलू को लेकर बुलबुल चिड़िया के पास आती है और कहती है कि मेरे बच्चे बहुत गंदे हो गए हैं, इनको भी स्विमिंग पूल में नहला दो। बुलबुल चिड़िया कहती है कि ठीक है, लेकिन तुम्हें पता है ना कि मैं एक बच्चे को नहलाने के लिए 2 चेरी लेती हूँ। रानी चिड़िया कहती है कि बहन बुलबुल मेरे पास चेरी नहीं है, चेरी का दरख्त पहाड़ियों के दूसरी तरफ है और मैं अपने बच्चों को अकेला छोड़कर इतनी दूर नहीं जा सकती। बुलबुल चिड़िया कहती है, ये मेरा मसला नहीं है, मैं 2 चेरी लिए बगैर बच्चों को नहलाने की इजाज़त नहीं दूंगी। रानी चिड़िया मायूस होकर वहाँ से उड़ जाती है और बच्चों को लेकर घर आ जाती है। घर आकर डोलू अपनी मामा से कहता है कि मामा आप हमारे लिए चेरी लेकर आएं, हमें भी स्विमिंग पूल में नहाना है। बच्चे जिद करने लगते हैं। चालाक कौवा रानी चिड़िया के घर से बाहर खड़ा इनकी बातें सुन रहा होता है। चालाक कौवा घर के अंदर जाता है और चिड़िया से कहता है कि बहन मैं सुन रहा था कि बच्चे स्विमिंग पूल में नहाने की ज़िद कर रहे हैं। तुम ऐसा करो कि पहाड़ी के दूसरी तरफ जाकर चेरी ले आओ, मैं बच्चों का ख्याल रख लूँगा। चिड़िया कहती है कि तुम ऐसा क्यों करोगे? कौवा कहता है कि कितने दिनों से मेरा भी चेरी खाने का दिल था, तुम जाओगी तो 2 चेरी मेरे लिए भी लेती आना। चिड़िया मान जाती है और उसी टाइम चेरी लेने निकल पड़ती है। कुछ ही देर में मौसम ख़राब हो जाता है। रानी चिड़िया पहाड़ों की तरफ जा रही होती है और तेज़ बारिश होने लगती है। रास्ते में रानी चिड़िया को नीली चिड़िया मिलती है और वो कहती है कि बहन मौसम ख़राब है, आगे मत जाओ, आगे जाओगी तो मुश्किल में पड़ जाओगी, अभी तुम कुछ देर मेरे घर ही रुक जाओ। रानी चिड़िया
नीली चिड़िया की बात मानकर वहीं रुक जाती है। रानी चिड़िया कहती है कि मैं अपने बच्चों के लिए परेशान हो रही हूँ, मुझे चाहिए कि मैं अभी घर चली जाऊँ। कहती है कि नीली चिड़िया, आपका बहुत शुक्रिया, आपने मुझे अपने पास ही रोक लिया और मुझे आगे नहीं जाने दिया। अब मैं वापस जाती हूँ। दूसरी तरफ जब चालाक कौवा ये देखता है कि मौसम तो इतना ख़राब है और रानी चिड़िया का अब वापस आना बहुत मुश्किल है, तो वो बच्चों को घर से बाहर निकाल देता है और ख़ुद पूरे घर पर कब्ज़ा कर लेता है। बच्चे बाहर बैठे बहुत बुरी तरह रो रहे होते हैं। इन्हें अपने मामा की बड़ी याद आ रही थी और बच्चे भूखे भी थे। सामने दरख्त पर बैठा तोता ये सब देख रहा था। उसे बच्चों को इस तरह से रोते हुए देखकर बड़ा तरस आता है और वो सोचता है कि इनकी मदद करनी चाहिए। तोता उड़ता हुआ बच्चों के पास जाता है और कहता है कि चलो बच्चों, मेरे साथ मेरे घर चलो, बारिश बहुत तेज़ है, जल्दी आ जाओ मेरे साथ मेरे घर में। तोता बच्चों को अपने घर लाकर इन्हें खाना खिलाता है। बच्चे बहुत भूखे थे तो उन्होंने पेट भरकर खाना खाया। रानी चिड़िया वापस आते हुए देखती है कि बुलबुल चिड़िया का मिट्टी वाला घर बारिश की वजह से पानी में बह रहा है और बुलबुल चिड़िया किनारे बैठी रो रही है। बुलबुल चिड़िया रानी चिड़िया को देखकर कहती है, बहन, मैंने तुम्हारे साथ अच्छा नहीं किया, मेरा एक बच्चा पानी में डूब गया और मेरा घर भी तबाह हो गया। प्लीज़ तुम मुझे माफ़ कर दो, तुम्हें मेरी वजह से बारिश में इतनी दूर जाना पड़ा। तेज़ बारिश होने की वजह से रानी चिड़िया का घर गिर जाता है और कौवा भी उसी में होता है। वो घर से बाहर नहीं निकल पाता और उसी में मर जाता है। रानी चिड़िया जब अपने घर की तरफ जाती है तो वो देखती है कि इसका घर भी गिर गया है। वो अपने बच्चों के बारे में सोचती है और परेशानी से इधर उधर अपने बच्चों को तलाश करने लगती है। इसकी नज़र सामने दरख्त पर पड़ती है। रानी चिड़िया उड़ती हुई अपने बच्चों के पास आती है। तोता रानी चिड़िया को सारी बात बताता है कि किस तरह तुम्हारे जाने के बाद कौवे ने बच्चों को घर से बाहर निकाल दिया और मैं इन्हें अपने साथ ले आया। रानी चिड़िया सारी बात सुनकर तोते का बहुत शुक्रिया अदा करती है। इस वाक़ये के बाद सारे परिंदे मिलकर जंगल में एक स्विमिंग पूल बनाते हैं जहां सारे परिंदों के बच्चे फ्री में नहाते हैं। तो प्यारे बच्चों, आज की कहानी से हमें ये सबक मिलता है कि एक माशरे में रहते हुए हमें अपना बेहतरीन रोल प्ले करना चाहिए। हमें चाहिए कि हम मिलजुल कर रहें और एक दूसरे की मदद करें।